अस्सलामुअलैकुम। तो ये टाटा अल्ट्रोज है और ये गाड़ी 1400 किलोमीटर ही घूमी है और ये गाड़ी मिस फायरिंग कर रही है, इंजन पूरा मिस फायर हो रहा है। तो हमने देखा तो क्या प्रॉब्लम था और कैसे सॉल्व किया वो हम आपको बताते हैं। उससे पहले मैं जो कल आया नहीं था तो ये मेरे नाम पे गाड़ी हुई है और गाड़ी की सर्विस तो हो गई है, मगर इंजन सेशन नॉइज आ रहा था। तो मैंने देखा तो अल्टरनेटर जो पुली आती है वो आवाज कर रही थी, बेरिंग उसके अंदर आते ही, और लोअर आर्म बुस्किट भी फट गए थे और लिंकेज रैक और सी माउंटिंग वो भी चेंज करना पड़ेगा, मगर हमारे पास अवेलेबल नहीं था तो हमें पार्ट ऑर्डर करना पड़ेगा। जब आ जाएगा तो हम गाड़ी में फिक्स कर देंगे। और ये गाड़ी ओके करके हमने जाने दी। उसके बाद वो अल्ट्रोज का काम हमने स्टार्ट किया। तो हमने चेक किया तो बीच वाली इग्निशन कॉइल है तो वो खराब थी, तो हमने चेंज की। और इग्निशन कॉइल चेक करने का तरीका मैंने एक वीडियो में बताया है, वो आप देख लेना। और ये गाड़ी की पुअर पिकअप भी इसलिए हो रही थी कि इग्निशन कॉइल खराब थी, उसके लिए ही हो रही थी। तो हमने फिर ये चेंज करके ट्रायल भी लिया तो गाड़ी की पिकअप भी सही हो गई थी और मिस फायरिंग वाला भी प्रॉब्लम सॉल्व हो गया था। तो गाड़ी हमने कस्टमर को दे दी। फिर हमारे पास आई टाटा हेक्सा, उसकी फुल सर्विस थी तो हमने उसकी सर्विस स्टार्ट की। तो सबसे पहले हमने रैक का प्ले चेक किया, स्टेयरिंग हार्ड था उसके लिए, तो रैक के अंदर भी प्ले था। फिर हमने उसकी सर्विस के अंदर डीजल फिल्टर चेंज किया, ऑयल फिल्टर और गियर ऑयल सब कुछ चेंज किया और एयर फिल्टर भी चेंज किया। फिर सस्पेंसर के अंदर रैक तो था और आगे के ब्रेक पैड और पीछे ड्रम भी आता है और ब्रेक डिस्क भी आती है, तो ड्रम के लाइनर भी चेंज करने पड़ेंगे और ब्रेक पैड आते हैं वो भी चेंज करने पड़ेंगे। और ये गाड़ी में और थोड़ा सा काम बाकी है, वो हम कल करेंगे। और घर जाने का टाइम हो गया था तो घर चले गए।